हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो मैं एक बार फिर से आपके लिए नई कहानी लेके आया हूँ। तो एक कहानी है शासन गिर की। सासन गिर भारत का गुजरात राज्य का एक शहर है। गिर के सोमनाथ जिले में आया है। एक दुनिया की एकमात्र ऐसी जगह है, वहां पर एशियाई शेर आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसे मैं कुछ काम कर रहा था और मुझे कॉल आया पैरामाउंट ट्रैक एंड एडवेंचर कंपनी की ओर से। तो चिराग भाई कहते चलो गिर जाना है वीडियो बनाने। तो मैंने कहा चलो फिर चलते हैं। तो हम पहुंच गए शासन गिर। तो जंगल के बीचों बीच आया हुआ एक रिसोर्ट, वहाँ पे हम 2 दिन रुकने वाले हैं। और रिसोर्ट पे पहुंचने के बाद हमको पता चला कि आसपास बहुत सारे जंगली जानवर रहते हैं और देखने को भी मिलते हैं। सुबह सुबह हम रिसोर्ट पे पहुंचते हैं और फ्रेश होते हैं और ब्रेकफास्ट करके निकल जाते हैं गिर नेशनल पार्क। यहाँ पर आकर आप जंगल सफारी कर सकते हो और यहाँ पर म्यूजियम है, वो आप विजिट कर सकते हो। जंगल सफारी का जो टाइमिंग है वो सुबह से लेकर शाम तक है और 3 घंटे के अंदर आपकी जंगल सफारी खत्म हो जाती है। अगर आपको जंगल सफारी पे जाना है तो आपको यहाँ पर मिनी बस मिल जाएगी और जीपी मिल जाएगी। तो अब होने जा रही है कहानी के मेन हीरो की एंट्री, जिसके लिए दूर दूर से इस सुपरस्टार को देखने के लिए आते हैं, जिसके लिए शासन गिर जाना जाता है। उसको देखकर सबकी धड़कनें भी रुक जाती है। लो चलो आप खुद ही देख लो। उसके बाद हमने गिर का जो ट्रेडिशनल डांस होता है वो देखा। उस डांस फॉर्म का नाम है सिद्धि धमाल डांस।
ये डांस फॉर्म बहुत ही प्यारा और अनोखा था, मुझे देखकर बहुत ही अच्छा लगा। अगर आप भी शासन गिर आ रहे हो तो ये डांस फॉर्म आपको ज़रूर देखना चाहिए। सेकंड डे मॉर्निंग में हम यहाँ की आसपास की कुछ लोकेशन विजिट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक मंदिर था भोलेनाथ का, वहाँ पर हम दर्शन करने गए, और एक छोटा सा पहाड़ था, वहाँ पे हम ट्रैकिंग करने गए। तो यहाँ पर एक वॉच टावर था, तो थोड़ी थोड़ी देर बाद यहाँ पर लोग जाते रहते थे शेर को देखने के लिए। तो मैं भी 2-3 बार गया इस वॉच टावर पे, मगर शेर भैया तो दिखे नहीं। उसके बाद हम लंच वगैरह करके निकल जाते हैं जंजीर वाटरफॉल। जंजीर वाटरफॉल गिर से तकरीबन 70 किलोमीटर दूर है। तो आप अपनी प्राइवेट कार लेके जा सकते हो, वहाँ पे पार्किंग की सुविधा भी आपको मिल जाएगी और रोड भी अच्छे है, तो कोई फिक्र करने की बात नहीं है। तो आप 2-3 मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस कंप्लीट करोगे तो सिंगोना नदी पे आपको ये वाटरफॉल देखने को मिल जाएगा। ये वाटरफॉल आपको मॉनसून की सीज़न में बहुत ही अच्छा और खूबसूरत आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर भीड़ बरसात के टाइम में आपको देखने को मिलती है। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और कोई नई कहानी के साथ। तो चलो बाय एंड जय श्री कृष्ण।